हम भी सिंह, सिंह तुम भी हो, और पाला भी है आन पड़ा। आओ हम तुम आज देख लें, हम दोनों में कौन बड़ा, हम दोनों में कौन बड़ा। नमस्कार दोस्तों, मैं अरुण कुमार आप सभी दर्शकों का अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं, बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। आज मैं आपके समक्ष पंडित श्याम नारायण पांडे की रचना हल्दी घाटी लेकर के आपके समक्ष एक बार फिर से प्रस्तुत हुआ हूं। इस कविता की शुरुआत पंडित श्याम नारायण पांडे जी बंडोली नामक स्थान से करते हैं। बंडोली ये वही जगह है जहाँ जिस जगह पर जो है महाराणा प्रताप की समाधि बनी हुई है। तो कविता की शुरुआत वो कुछ इस प्रकार करते हैं। बंडोली है यहीं पर है समाधि सेनापति की, महातीर्थ की यही वेदिका, यही अमर रेखा स्मृति की। एक बार आलोकित करहा यहीं हुआ था सूर्यास्त, चला यहीं से तिमिर हो गया अंधकार में जग समस्त। आज यहीं इस सिद्ध पीठ पर फूल चढ़ाने आया हूँ, आज यहीं इस सिद्ध पीठ पर फूल चढ़ाने आया हूँ, आज यहीं पावन समाधि पर दीप जलाने आया हूँ। आज इसी छतरी के भीतर सुख दुख गाने आया हूँ, सेनानी को चिर समाधि से आज जगाने आया हूँ। सुनता हूँ वह जगा हुआ था जौहर के बलिदानों से, सुनता हूँ वह जगा हुआ था बहनों के अपमानों से, सुनता हूँ स्त्री थी अंगड़ाई अर के अत्याचारों से, सुनता हूँ वह गरज उठा था कड़ियों की झनकारों से। सजी हुई है मेरी सेना, सजी हुई है मेरी सेना, पर सेनापति सोता है, उसे जगाऊंगा विलंब अब महासमर में होता है, उसे जगाऊंगा विलंब अब महासमर में होता है। आज उसी के चरित्रामृत में, आज उसी के चरितामृत में व्यथा कहूँगा दीनों की, आज उसी के रुदन गीत में गाऊंगा बलहीनों की। आज उसी की अमर वीरता व्यक्त करूँगा गानों में, आज उसी के रण कौशल की कथा कहूँगा कानों में। पाठक तुम भी सुनो कहानी आँखों में पानी भरकर, और होती है आरंभ कथा, बोलो मंगल कर शंकर, बोलो मंगल कर शंकर। तो होता क्या है कि जब पंडित श्याम नारायण पांडे जब उस स्थान पर पहुंचते हैं, उस समाधि पे पहुंचते हैं, तो वहाँ फूल चढ़ाते हैं, दीप जलाते हैं, उसके बाद अपनी कविता का शुभारंभ करते हैं। और आप देखिएगा किस तरीके से हल्दी घाटी, किस तरीके से मेवाड़, किस तरीके की चित्तौड़ की जो मिट्टी है, प्रकृति है, क्या अद्भुत वर्णन किया है पंडित श्याम नारायण पांडे ने। वो कहते हैं, बेहस रही थी प्रकृति हटाकर मुख से अपना घूंघट पट, बालक रब को ले गोदी में धीरे से बदली करवट। परियों सी उतरी रब किरणें घुली मिली रज कण कण में, परियों सी उतरी रब किरणें घुली मिली रज कण कण में, और खिलने लगे कमल दिन करके, खिलने लगे कमल दिन करके स्वर्णिम करके चुंबन से। मलया नील के मृद झोंकों से उठी लहरियां सरसर में, मलया नील के मृद झोंकों से उठी लहरियां सरसर में, रब की मृदल सुनहरी किरणें लगी खेलने निर्झर में। फूलों की सांसों को लेकर लहर उठा मारुत वन वन, कुसुम पंखुड़ियों के आंगन में थिरक थिरक अलके नर्तन। देखी रब में रूप रास निज ओसों के लघु दर्पण में, रजत रश्मियाँ फैल गईं गिर अराबली के कड़कड़ में। उसी समय मेवाड़ देश की कटारियाँ खनखना उठी, और नागिन सी डस लेने वाली तलवारें झंझना उठी। धारण करके सरिया बाना हाथों में ले ले भाले, और वीर महाराणा से लेखिल उठे बोल भोले वाले। विजयादशमी का वासर था उत्सव के बाजे बाजे,
विजयादशमी का वासरता उत्सव के बाजे बाजे, चले वीर आखेट खेलने उछल पड़े ताजे ताजे। राणा भी आखेट खेलने सख्त सिंह के साथ चला, राणा भी आखेट खेलने सख्त सिंह के साथ चला। पीछे चारण वंश पुरोहित भाला उसके हाथ चला। भुजा फड़कने लगी वीर की अशगुन जतलाने वाली, और गिरी तुरंत तलवार हाथ से पावक बरसाने वाली। बतलाता था यही अमंगल बंधु बंधु का रण होगा, बतलाता था यही अमंगल बंधु बंधु का रण होगा, और यही भयावह रण ब्राह्मण की हत्या का कारण होगा। अशुगुन की परवाह न की, वह आज न रुकने वाला था, और अहो हमारी स्वतंत्रता का झंडा झुकने वाला था। घोर विपन में पहुंच गए, कातरता के बंधन तोड़े, और हिंसक जीवों के पीछे अपने अपने घोड़े छोड़े। हिंसक बार हुए जीवों पर तरह तरह के शोर हुए, मारो ललकारों के रब जंगल में चारों ओर हुए। चीता यह बह शेर बाग बह, शोर हुआ आखेट करो, छेको छेको हृदय रक्त ले, निज बरछे को भेंट करो, निज बरछे को भेंट करो। लगा निशाना ठीक हृदय में, लगा निशाना ठीक हृदय में, रक्त पगा जाता है भय, लगा निशाना ठीक हृदय में, रक्त पगा जाता है भय। चीते को जीते जी पकड़ो, रीछ भगा जाता है भय। उड़े पखेरू भाग गए मृग, भय से सशक सियार भगे, और क्षण भर थक कर भगे मक्तगज, हरिण हार के हार भगे, हरिण हार के हार भगे। नरम हृदय कोमल मृग छौने डौंक रहे थे इधर उधर, और एक प्रलय का रूप खड़ा था मेवाड़ी दल गया जिधर। किसी कंदरा से निकला है, किसी कंदरा से निकला है, झाड़ी में फंस गया कहीं, दौड़ रहा था दलदल में धंस गया कहीं। लचकीली तलवार कहीं पर उलझ उलझ मुड़ जाती थी, और टाप गिरी गिर कठिन शिला पर चिंगारी उड़ जाती थी। है के दिनदन हुंकारों से, भीषण धन टंकारों से, और कोलाहल मच गया भयंकर मेवाड़ी ललकारों से। अब होता क्या है, जब ये सारे शिकार हुए, तमाम चीज़ें हुई, उधर क्या होता है, एक केसरी सोता था वन गिर बनके गिरगड्ढर के अंदर, एक केसरी सोता था बनके गिरगड्ढर के अंदर, रों की दुर्गंध हवा में फैल रही थी उधर उधर। एक केसरी सोता था बनके गिरगड्ढर के अंदर, रों की दुर्गंध हवा में फैल रही थी इधर उधर। सिर के केसर हिल उठते जब हवा झुरकती थी झुरझुर, और फैली थी टांगे अवनी पर, और नासा करती थी गुरगुर। निश्वासों के साथ लार थी गलफड़ से चूती तरतर, और खून सने तीखे दांतों से मौत कांपती थी तरतर। अंधकार की चादर ओढ़े निर्भय सोता था नाहर, मेवाड़ी जन मृगया से कोलाहल होता था बाहर। कल कल से जग गया केसरी, अलसाई आंखें खोली, कुछ झुंझलाया कुछ गुर्राया, जब सुनी शिकारी की बोली। पर गुर्राता पुनः सो गया, नाहर बे आजादी से, तनिक न की परवाह किसी की, और रंचक डरा न बादी से। कोलाहल पर कोलाहल, किलकारों पर किलकारें, उसके कानों में पड़ती थी ललकारों पे ललकारें, ललकारों पे ललकारें। सो न सका, उठ गया क्रोध से, अंगड़ा कर तन झाड़ दिया, हिलस उठा गिरगड्ढर बन, नीचे मुक्कर चिंगाड़ दिया। सिला सिला फट उठी, हिले तर टूटे व्योम बितान गिरे, और अंगनाद सुनकर भय से जन चित्तपट उत्तान गिरे। धीरे धीरे चला केसरी, आंखों में अंगार लिए, धीरे धीरे चला केसरी, आंखों में अंगार लिए, और लगे घेरने राजपूत भाला बरछी तलवार लिए। वीर केसरी रुका नहीं, उन क्षत्रिय राजकुमारों से डरा न उनकी बिजली सी गिरने वाली तलवारों से। कितने जन को छका दिया, कितनों को लड़ना सिखा दिया, और हमने भी अपनी माता का दूध पिया है दिखा दिया, दूध पिया है दिखा दिया। चेत करो तुम राजपूत हो, राजपूत अब ठीक बनो, मौन मौन कह दिया सभी को, हम साथ तुम निर्भीक बनो। हम भी सिंह, सिंह तुम भी हो, और पाला भी है आन पड़ा,
आओ हम तुम आज देख लें हम दोनों में कौन बड़ा, हम दोनों में कौन बड़ा। घोड़ों की घुड़दौड़ रुकी, लोगों ने बंद शिकार किया और सख्त सिंह ने हिम्मत कर बरछे से उस पर वार किया। आह न की बिगड़ी न बात, चंडी के भीषण बाहन की, और कठिन तड़प उठा, कुछ भले की परवाह न की। काल सदृश राणा प्रताप झट, तीखा सूल निराला ले, बड़ा सिंह की ओर झपटकर अपना भीषण भाला ले, अपना भीषण भाला ले। ठहरो ठहरो कहा सिंह को, लक्ष्य बनाकर ललकारा, सख्त सिंह तुम हटो हटो, सिंह को मैंने अब मारा मारा। राजपूत अपमान न सहते, परंपरा की बान यही, कहा प्रताप ने हटो हटो, पर उसकी छाती उतान रही। आगे बढ़कर कहा लक्ष्य को, मार नहीं सकते हो तुम, बोल उठा राणा प्रताप, ललकार नहीं सकते हो तुम। सख्त सिंह ने कहा बने हो सूल चलाने वाले तुम, पड़े नहीं हो सख्त सिंह सम किसी वीर के पाले तुम। क्या कहते हो हटो हटो, क्यों कहते हो हटो हटो, हूं वीर नहीं रणधीर नहीं, क्या सीखा है नहीं चलाना, भाला बरछी तीर नहीं। बोला राणा क्या बकते हो, मैंने तो कुछ कहा नहीं, सख्त सिंह बखरे का ये आखेट तुम्हारा रहा नहीं। राजपूत कुल के कलंक, धिक्कार तुम्हारी बाणी पर, और बिना हेतु के झगड़ पड़े हो, वज्र गिरे उस प्राणी पर। राणा का सत्कार यही क्या, बंधु हृदय का प्यार यही, क्या भाई के साथ तुम्हारा है उत्तम व्यवहार यही। अब तक का अपराध क्षमा, आगे को काल निकाला है, और तेरा काम तमाम करेगा मेरा भीषण भाला है। बात काट कर राणा की सख्त सिंह फिर बोल उठा मेवाड़ देश, इस बार हलाहल घोल उठा। धार देखने को जिसने तलवार चला दी उंगली पर, उस अवसर पर सख्त सिंह भी खेल गया अपने जी पर, उस अवसर पर सख्त सिंह भी खेल गया अपने जी पर। बार बार कहते हो क्या, क्या अहंकार है भाले का, बार बार कहते हो क्यों, क्या अहंकार है भाले का, ध्यान नहीं है क्या कुछ भी मुझ भीषण रण मतवाले का। राजपूत हूं मुझे चाहिए ऐसी कोई सलाह नहीं, रुष्ट रहो चाहे तुष्ट रहो मुझको इसकी परवाह नहीं। रुक सकता है ए प्रताप मेरे उर का उद्गार नहीं, अब बिना युद्ध के अब कदाप है किसी तरह उद्धार नहीं, किसी तरह उद्धार नहीं। मुख सम्मुख ठहरा हूं मैं, रण सागर लहरा हूं मैं, और हो न युद्ध अब नम्र विनय पर, आज बना बहरा हूं मैं। विष बखेर कर बैर किया राणा से ही क्या लाखों से, और लगी बरसने चिंगारी राणा की लोहित आंखों से। क्रोध बड़ा आदेश बड़ा, अब बार ना रुकने वाला है, और कहीं नहीं पर यही हमारा मस्तक झुकने वाला है। तनकर राणा सख्त सिंह से बोला ठहरो ठहरो तुम, ऐ मेरे भीषण भाला भाई पर लहरो लहरो तुम। पीने का है यही समय, इच्छा भर सोने पी लो तुम, बड़ो बड़ो अब बक्स स्थल में घुसकर विजय अभी लो तुम, घुसकर विजय अभी लो तुम। सख्त सिंह आखेट तुम्हारा करने को तैयार हुआ, लो कर में करबाल बचो अब मेरा तुम पर वार हुआ, मेरा तुम पर बार हुआ। खड़े रहो भाले ने तन को लून किया अब लून किया, खेद महाराणा ने आज तुम्हारा खून किया, आज तुम्हारा खून किया। देख भभगती आग क्रोध की सख्त सिंह भी क्रुद्ध हुआ, हाँ कलंकी बेदी पर फिर उन दोनों का युद्ध हुआ, हाँ कलंकी बेदी पर फिर उन दोनों का युद्ध हुआ। कूद पड़े बे अहंकार से भीषण रण की ज्वाला में, रणचंडी भी उठी रक्त पीने को भरकर प्याला में। होने लगे बार हर के और एक लिंग प्रतिकूल हुए, मौत बुलाने वाले उनके तीक्ष्ण अग्रसर सूल हुए, तीक्ष्ण अग्रसर सूल हुए। क्षण क्षण लगे पैतरा देने, बिगड़ गया रुख भालों का, और रक्षक कौन बनेगा इन दोनों रणमत वालों का। दोनों का यह हाल देख बनदेवी थी उर्फ फाड़ रही, भाई भाई के विरोध से कांप उठी मेवाड़ वही। लोग दूर से देख रहे थे भय से उनके बारों को,
किंतु रोकने की न पड़ी हिम्मत उन राजकुमारों को। दोनों की आंखों पर पर्दे पड़े मोह के काले थे, राजवंश के अभी अभी दो दीपक बुझने वाले थे। तब तक नारायण ने देखा लड़ते भाई भाई को, तब तक नारायण ने देखा लड़ते भाई भाई को, रुको रुको कहता दौड़ा भय सोचो मान बढ़ाई को। रुको रुको कहता दौड़ा को सोचो मान बढ़ाई को। कहा डपट कर रुक जाओ, यह सिसोदिया कुल धर्म नहीं, भाई से भाई कारण यह कर्मवीर का कर्म नहीं। सिसोदिया कुल के कलंक, लज्जा से तुम झुक जाओ, शक्ति सिंह तुम रुक जाओ, महाराणा प्रताप तुम रुक जाओ। शक्ति सिंह तुम रुक जाओ, राणा प्रताप तुम रुक जाओ। चतुर पुरोहित की बातों की दोनों ने न परवाह न की। चतुर पुरोहित की बातों की दोनों ने परवाह न की। अहो पुरोहित ने भी निज रंचक प्राणों की चाह न की। चतुर पुरोहित की बातों की दोनों ने परवाह न की। अहो पुरोहित ने भी निज प्राणों की रंचक चाह न की। उठा लिया विकराल छुरा सीने पर मारा ब्राह्मण ने। उठा लिया विकराल छुरा सीने पर मारा ब्राह्मण ने। उन दोनों के बीच बहा दी सोने धारा ब्राह्मण ने। वन का तन रंग दिया रुधिर से, दिखा दिया है त्याग यही, निज स्वामी के प्राणों की रक्षा का है अनुराग यही। ब्राह्मण था वह ब्राह्मण था, हित राजवंश का सदा किया, निज स्वामी का नमक हृदय का रक्त बहाकर अदा किया। जीवन चपला चमक दमक कर अंतरिक्ष में लीन हुई, अहो पुरोहित की अनंत में जीवन ज्योति विलीन हुई। सुनकर ब्राह्मण की हत्या उत्साह सभी ने मंद किया, हाहाकार मचा सब में, आखेट खेलना बंद किया। खून हो गया का जंगल में शोर हुआ, धन्य धन्य है धन्य पुरोहित यह रब चारों ओर हुआ। युगल बंद के द्रग अपने को लज्जा पट से ढांप उठे, रक्त देखकर ब्राह्मण का सहसा वे दोनों कांप उठे। धर्म भीर राणा का तंतोद्भय से कंपित और हुआ, लगा सोचने अहो कलंकित वीर देश चित्तौड़ हुआ। बोल उठा राणा प्रताप मेवाड़ देश को छोड़ो तुम, शक्ति सिंह तुम हटो मुझसे अवनाता तोड़ो तुम। सिसोदिया कुल के कलंक हाँ जन्म तुम्हारा व्यर्थ हुआ, हाय तुम्हारे कारण ही ये पातक महा अनर्थ हुआ। सुनते ही वह मौन हो गया, घूंट घूंट विषपान किया, आज्ञा मानी यही सोचता दिल्ली को प्रस्थान किया। हाय निकाला गया आज दिन मेरा बुरा जमाना है, भूख लगी है प्यास लगी है पानी का नहीं ठिकाना है। मैं सपूत हूँ राजपूत मुझको ही जरा यकीन नहीं, एक जगह सुख से बैठूं 2 अंगुल मुझे जमीन नहीं। हाँ अकबर से मिल जाने पर रजपूती की शान कहाँ, जन्मभूमि पर रह जाएगा मेरा नामो निशान कहाँ। यह भी मन में सोच रहा था इसका बदला लूंगा मैं, क्रोध हुतासन में आहुत मेवाड़ देश की दूंगा मैं। सिसोदिया में जन्म लिया यद्यपि यह है कर्तव्य नहीं, पर प्रताप अपराध कभी क्षंतव्य नहीं। शक्ति सिंह पहुंचा अकबर भी आकर मिला कलेजे से, लगा भेदने राणा को और कूटनीति के तेजी से। युगल बंद रण देख क्रोध से लाल हो गया था सूरज, मानो उसे मनाने को अंबर पर चढ़ती थी भूरज। किया सुनहला काम प्रकृति ने मकड़ी के मृदु तारों पर, छलक रही थी अंतिम किरणें राजपूत तलवारों पर। धीरे धीरे रंग जमा तक का सूरज की लाली पर, कौओं की बैठी पंचायत तरु की डाली पर। चूम लिया सस ने झुककर कोई के गालों को,
चूम लिया सस ने झुककर कोई के कोमल गालों को, देने लगा रजत हंस हंसकर सागर सरता नालों को, सागर सरता नालों को। हिंसक जीव निकले घड्डर से, घेर लिया गिरझीलों को, उधर मलिन महलों में आया लाश सौंपकर भीलों को। वंश पुरोहित का प्रताप ने दाह कर्म करवा डाला, देकर धन ब्राह्मण कुल के खाली घर को भरवा डाला। जहां लाश थी ब्राह्मण की, जिस जगह त्याग दिखलाया था, चौतरा बन गया वहां प्राणों का पुष्प चढ़ाया था। गया बंद पर गया न गौरव अपनी कुल परिपाटी का, पर विरोध भी कारण है भीषण रण हल्दी घाटी का, भीषण रण हल्दी घाटी का। आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।